बताइए। इस उंगली हमारा दोनों जो सामने दिख रहा है छोटा छोटा, वो कभी नहीं फूटा था। रस्सी बांध के खींचे तो भी नहीं फूटा जिंदगी भर। आज पहली बार फूट गया और आप ही ने फोड़ा। चालू हो गई। फिर दिखाइए अपना पैर मोड़िए। क्या? जब फूटा? हाँ फूटा। वो फूटता ही नहीं था। बहुत अपनी रस्सी हम लोग पकड़ के बांधे खींचे हैं, फिर भी नहीं फूट रहा था। हम उसी से समझ गए थे कि फूटेगा वो। फूट गया। पहली बार फूटा वो। इतना दिन हम लोग प्रयास किए, कभी नहीं फूट पाए।